नमस्कार दोस्तों, आप कैसे हो। मैं आशा करता हूँ आप अच्छे ही होंगे। आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में हर इंसान परेशान है। कोई कोरोना से, कोई ओमिक्रॉन वायरस या कोई सर्दी जुकाम बुखार, दर्द, थकान, मलेरिया, डायबिटीज आज जैसी समस्याओं से परेशान है। तो आइए आज हम इन सारी समस्याओं को जड़ से ख़त्म करने का देसी जड़ी बूटी द्वारा इलाज बताने जा रहे हैं। तो मेरे फ्री देसी नुस्खा चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को ऑल पे भी क्लिक कर लें। तो ये वीडियो पूरा देखें। आज हम आप सभी को कई जड़ी बूटियों के बारे में बताने जा रहे हैं। आज की पहली जड़ी बूटी है नीम गिलोई। ये सबसे अच्छी गिलोई होती है नीम की गिलोई, जिसके पत्ते पान जैसे दिखते हैं। अधिकतर ये पेड़ों के ऊपर पाई जाती है और ये पंसारी के यहाँ आसानी से मिल जाती है। कई सारे गुण इसमें पाए जाते हैं, जैसे एंटी एलर्जी, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी डायबिटिक आदि जैसे कई सारे तत्व इसमें पाए जाते हैं। गिलोई हमारे पूरे शरीर को स्वस्थ बनाने में काफ़ी योगदान कर सकती है। इसमें कई बीमारियों से लड़ने की क्षमता होती है, जैसे डेंगू, मलेरिया, डायबिटीज, खांसी, अस्थमा, नज़ला, जुकाम, बुखार, कोरोना, ओमिक्रॉन जैसे कई समस्याओं को ठीक कर सकती है। और दूसरी औषधि है अश्वगंधा। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट इम्यून को बढ़ाने में मदद करता है और ये ऑक्सीजन की कमी को भी पूरा करता है, जो कि कोरोना के मरीज में अक्सर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। अगली औषधि है मुलहट्ठी। इसका स्वाद तो मीठा होता है। मुलहट्ठी गले को साफ करने की सबसे अच्छी औषधि है, क्योंकि कोरोना के मरीज को गला खराब होने के कारण सांस लेने में दिक्कत होती है। मुलहट्ठी में मौजूद कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन जैसे कई तत्व जो गले को आसानी से साफ कर सकते हैं। अगली औषधि है तुलसी। तुलसी तो इंसान के लिए सबसे बड़ी जीवनदायिनी औषधि है। इसके गुणों से हर कोई वाकिफ़ है। तुलसी को हर घर में लगाने से घर का वातावरण शुद्ध रहता है। तुलसी के वातावरण में कोई भी वायरस नहीं टिक पाएगा। अब इसे प्रयोग कैसे करना है। प्रयोग विधि: 100 ग्राम गिलोई, 50 ग्राम अश्वगंधा, 50 ग्राम मुलहट्ठी, 10-12 तुलसी के पत्ते और नमक स्वाद के अनुसार। अब इन सबको कूट पीस के उसके बाद एक भगोने या कढ़ाई में भर दें और 1 लीटर पानी डाल दें। उसका आधा पानी जला दें। जब आधा पानी रह जाए तब आग से उतार कर छान लें। बस बन गया कोरोना का काढ़ा। 100 ग्राम सुबह, 100 ग्राम शाम को पिएं। हल्का गर्म करके पिएं। बस कुछ ही दिनों तक पीने से आपकी सारी परेशानियां, सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर आप कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।